हेलो फ्रेंड्स, आज बात करेंगे कफ के बारे में, खांसी के बारे में। खांसी नई हो या पुरानी, तो खांसी को दूर करने की आज होम्योपैथी मेडिसिन बताएंगे। अभी जो चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, वीडियो को लाइक करें, बेल आइकन को प्रेस करें। खांसी हमेशा गले और लंग्स के इन्फेक्शन के कारण या फिर इन्फ्लेमेशन हो जाने के कारण खांसी उत्पन्न होने लगती है। खांसी होने के कई कारण हो सकते हैं। अब बहुत अधिक देर तक बारिश में भीग जाने के कारण, गर्म भोजन करने से, या फिर ज़्यादा खाना खाने के कारण भी, गर्म वस्तु का ज़्यादा सेवन करने से भी खांसी होने लगती है। बर्फ़ का पानी पीने से, कोल्ड ड्रिंक पीने से, आइसक्रीम खाने से, ठंडी चीज़ों का सेवन करने के कारण भी खांसी होने लगती है। धुआं या धूल आपकी श्वास नली में पहुंच जाने के कारण भी कभी कभी खांसी उत्पन्न हो जाती है। और कभी कभी आप यूरिन को रोके रखते हैं तो इस कारण भी खांसी होने लगती है। ट्यूबरकुलोसिस, अस्थमा, निमोनिया, डस्ट कंडीशन या एक दिन का रखा भोजन करने के कारण भी, ड्राई पदार्थ का ज़्यादा सेवन करने के कारण भी, लेरिंग्स और फेरिंग्स में इन्फ्लामेटरी यानी कि सूजन हो जाए तो उस समय भी खांसी होने लगती है। खांसी होने के ये कारण थे। खांसी 3 प्रकार की होती है। पहला है ड्राई कफ यानी कि सूखी खांसी। इस खांसी में मलगम नहीं निकलता, बहुत ज़्यादा खांसने पर थोड़ा सा ही मलगम निकल पाता है। इस कारण रोगी की छाती में खिंचाव महसूस होता है और बार बार खांसता रहता है। छाती, गले में, सिर में दर्द होता है, जैसे कि वह ड्राई फ्लूरेंसी है। ऐसी खांसी दमा, निमोनिया, ब्रोंकाइटिस और फ्लूरेंसी की प्रथम अवस्था होने पर होती है। दूसरी है तर खांसी यानी कि बेड कफ। इस खांसी में मलगम जरा सा खांसने पर आराम से तथा अधिक मात्रा में निकलता है। अधिक बलगम का निकलना अच्छा नहीं होता है। इसमें खांसी आने पर साथ में मलगम निकलता है, जैसे कि ब्रोंकाइटिस में रोगी की छाती में दर्द नहीं होता पर सिर भारी रहता है। मलगम निकलने से रोगी को आराम मिलता है। ऐसी खांसी बढ़ी हुई ब्रोंकाइटिस तथा टीबी की निशानी होती है। और तीसरी खांसी होती है कि खांसते खांसते दौरा पड़ जाता है, यानी कि एक बार जब खांसी आती है तो वो खांसता रहता है 5 मिनट तक, 10 मिनट तक लगातार खांसता रहता है। इस तरह से वह तीसरी खांसी में आता है। इसे दौरे की खांसी बोलते हैं। दौरा पड़ जाता है इसमें खांसते खांसते। इसे कुकर खांसी भी कहते हैं। हुपिंग कफ भी हो सकती है और कुकर खांसी भी हो सकती है। सूखी खांसी की होम्योपैथी मेडिसिन बताते हैं। पहली मेडिसिन आती है जो कि सूखी खांसी की पहली मेडिसिन है, वह है एकोनाइट। एकोनाइट 200 लेनी है। ये एकोनाइट 200 डाइल्यूशन आता है। ये है एकोनाइट 200। इसमें जो हमारी विंड टिप होती है वह उसमें सूजन आ जाती है, जिसमें लेरिंग्स तथा ट्रेकिया दोनों शामिल हैं। यह शुष्क खांसी होने की पहली अवस्था में दी जाती है। एकोनाइट 200 बहुत इफेक्टिव होम्योपैथी मेडिसिन है। इसकी 2 बूंद सुबह दोपहर शाम दिन में 3 बार एक्यूट होने पर जीभ पर डाली जाती है और वह तुरंत सूखी खांसी को रोक देती है। दूसरी हमारी जो मेडिसिन है वह है बेलाडोना। गले में खुश्क खांसी होना यानी कि गला ड्राई हो जाता है, इसमें गला दुखने लगे, खांसते खांसते चेहरा लाल हो जाए, गर्म हो जाए और शाम को बिस्तर में लेटने से बढ़ जाती है इसकी खांसी। बेलाडोना की 200 लेनी है। यह भी सुबह दोपहर शाम दिन में 3 बार जीभ पर डालनी है। बेलाडोना 200। और दूसरी हमारी जो अगली मेडिसिन है वह है फास्फोरस। यह दिन रात लगातार खुश्क खांसी रहती है, ड्राई कफ रहता है, दिन रात खांसता रहता है, उसमें मलगम बिल्कुल नहीं निकलता है, दिन रात का खांसता रहता है। इस तरह की खांसी को दूर करने के लिए फास्फोरस 30 का प्रयोग किया जाता है। फास्फोरस 30 रेगुलर चलानी पड़ती है। 2 बूंद सुबह दोपहर शाम दिन में 3 बार लगातार देने से मिल जाता है। आप खुश्क खांसी को दूर कर देते हैं। और हमारी अगली मेडिसिन है ब्रायोनिया। ब्रायोनिया खुश्क खांसी, जरा भी बोलने से खांसी उत्पन्न हो जाती है, यानी कि वह बोलना स्टार्ट करता है तो उसकी खांसी होने लगती है। उस समय ब्रायोनिया 30 का प्रयोग किया जाता है। यह हर तरह की खांसी को दूर कर देती है और बहुत अच्छी होम्योपैथी मेडिसिन है ड्राई कफ के लिए। और अगली मेडिसिन जो आती है हमारी ड्राई कफ में, हायोसाइमस। हायोसाइमस भी ड्राई कफ की बहुत अच्छी होम्योपैथिक मेडिसिन है। यह भी 30 पोटेंशियम लेनी है, सुबह दोपहर शाम इसका प्रयोग करना है। बहुत इफेक्टिव होम्योपैथी मेडिसिन है। इसकी खांसी जो होती है, इसमें आदमी जो उसका पेशेंट होता है वह खांसते खांसते गले में लगातार ऐसा लगता है इरिटेशन हो रही है, खांसते रहता है, बहुत थोड़ा सा खून भी निकलता है कभी कभी। लेटने पर इसकी खांसी बढ़ जाती है। इसकी खांसी पूरी तरह से ड्राई होती है। यह थी खुश्क खांसी की होम्योपैथी मेडिसिन यानी ड्राई कफ की होम्योपैथी मेडिसिन। अब अगली मेडिसिन बताते हैं, यानी कि तर खांसी की, बेड कफ की। बेड कफ की होम्योपैथी डाइल्यूशन बताएंगे। बहुत इफेक्टिव होम्योपैथी डाइल्यूशन है। पहला डाइल्यूशन आता है इसका एंटिमटाड। एंटिमटाड 6 में लेना है। इसकी 2 बूंद सुबह दोपहर शाम दिन में 3 बार जीभ पर डालनी है। एंटिमटाड 6 बहुत इफेक्टिव होम्योपैथी मेडिसिन है। इसका खांसी जो होती है तर, इसमें सीने में घेड़ घेड़ शब्द सुनाई देते हैं। सीने में घेड़ घेड़ जैसे मलगम जमा हुआ है, इस तरह के
शब्द सुनने को मिलते हैं, उस समय एंटिम टार्ट 6 का प्रयोग किया जाता है। बहुत इफेक्टिव होम्योपैथी डाइल्यूशन है ये एंटिम टार्ट। और अगली मेडिसिन है इसकी इपिकोक। इपिकोक में व्यक्ति खांसते खांसते पलटी कर देता है, कभी कभी इसमें मलगम भी निकलता है। इपिकोक 30 लेनी है, ये भी लगातार प्रयोग करनी है। बहुत इफेक्टिव होम्योपैथिक डाइल्यूशन है ये इपिकोक 30 का, बहुत ज़्यादा प्रयोग किया जाने वाला और हर तरह की वेट कप को दूर कर देता है। और अगली मेडिसिन है हीपरसल्फ 30 में। हीपरसल्फ 30 भी लगातार लेनी है। पुरानी खांसी हो, दमे की प्रकृति कैसी भी हो, खांसते खांसते गला आपका बैठ जाता हो, कफ निकालने में कठिनाई होती हो और गले से खांसी उत्पन्न होती है, तो उस समय हीपरसल्फ 30 का प्रयोग किया जाता है। हर तरह की खांसी को दूर कर देती है और वेट कप को हमेशा के लिए खत्म कर देती है। अगली मेडिसिन है कालीबाइक्रोम। कालीबाइक्रोम 30 लेनी है, बहुत इफेक्टिव होम्योपैथी मेडिसिन। यह भी बहुत जल्द आपकी वेट कप को दूर कर देती है। कालीबाइक्रोम का जो मलगम होता है वह तार की तरह खींचता है, एक बार में मलगम नहीं निकालता। मलगम निकालने में उसे बहुत कठिनाई होती है क्योंकि इसका मलगम तार की तरह खींचता है। आप इस समय अगर व्यक्ति को इस तरह की शिकायत हो, उसका मलगम तार की तरह खींच रहा हो, तो अगर आप कालीबाइक्रोम 30 का प्रयोग कराएंगे तो आपको बहुत जल्द उससे रिलीफ करा देंगे और आप वेट कप की समस्या को, तर खांसी को बहुत जल्द दूर कर देते हैं। और हमारी जो अगली खांसी है वह है दौरा पड़ जाना, यानी खांसते खांसते व्यक्ति बहुत अधिक मात्रा में खांसने लगता है। एक बार खांसी हो जाती है तो 5, 6, 10 मिनट तक लगातार खांसता रहता है। तो उसके लिए एक सिंगल मेडिसिन बताऊंगा, बहुत इफेक्टिव होम्योपैथी मेडिसिन। वह मेडिसिन है ड्रोसेरा 200। ड्रोसेरा 200 की 3 डोज देनी है, मात्र 5-5 मिनट के अंतर से इसकी 200 की जीप पर डालनी है ऐसी डायरेक्ट। ड्रोसेरा 200। जब व्यक्ति को एक बार खांसी उत्पन्न होती है तो खांसते खांसते बहुत टाइम लग जाता है, उसे 5, 6, 10 मिनट हो जाते हैं, लगातार खांसता रहता है। व्यक्ति के सीने में दर्द होने लगता है और कभी कभी वह बेहोशी भी हो सकता है, मुंह लाल हो जाता है और वह बहुत वीकनेस हो जाता है। उस समय ड्रोसेरा 200 का प्रयोग कराएंगे तो इस तरह की खांसी से बहुत जल्द छुटकारा पा लेते हैं। यह ड्रोसेरा 200 ज़्यादा नहीं दी जाती है, बस 200 की 3 डोज देनी है 5 मिनट के अंतर से। जब खांसी उसकी बोलने से बढ़ जाती हो और उस समय खांसता रहता हो फिर वह, तो उस समय अगर ड्रोसेरा का प्रयोग कराएंगे तो बहुत इफेक्टिव होम्योपैथी डाइल्यूशन है। ड्रोसेरा 200 लेना है। या फिर क्रोनिक, हर तरह की कफ को दूर करने के लिए, हर तरह की खांसी को दूर करने के लिए ये होम्योपैथी मेडिसिन बहुत इफेक्टिव होम्योपैथी मेडिसिन है। कोई साइड इफेक्ट नहीं है। सिंगल मेडिसिन का यूज़ करना है आपको। आप अपने लक्षण के हिसाब से, आप अपने सिम्टम के हिसाब से कोई भी एक मेडिसिन का सिलेक्शन करेंगे तो आपको इस तरह की कफ की शिकायत से छुटकारा मिल जाता है और आपकी खांसी हमेशा के लिए दूर हो जाती है। यह वीडियो आपको अच्छी लगे तो इसे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करें।